हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आपने बहुत बार देखा रहेगा कि अपने गाड़ी का चेन पॉकेट सही होने के बाद भी और चेन प्रॉपर टाइट होने के बाद भी चेन में से जो है वो साउंड आता है। तो साउंड क्यों आता है वो मैं आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करूँगा। तो इसका जो चेन के ऊपर जो लॉक रहता है, इसके एक तो कट जाने से चेन में से साउंड आता है, या ये जो आगे का व्हील रहता है इसमें से साउंड आता है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे कि इसको खोलने के बाद साफ़ करके हम लोग इसको उल्टा करके वापस फिट कर देंगे। ये आप देख सकते हैं, मैंने इसको वापस साफ़ करके उल्टा करके फिट कर रहा हूँ अभी। और इसका चेन लॉक जो है वो भी चेन लॉक नहीं, सॉरी, अपना स्पॉकेट का जो ऊपर का लॉक जो था वो भी हम लोग डाल सकते हैं, उसमें चेंज कर सकते हैं अगर वो कट गया हो तो ये डालने के बाद इसके ऊपर हम लोग थोड़ा थोड़ा डालेंगे ऑयल, ताकि ये जो है लुब्रिकेंट हो जाए और एकदम प्रॉपर मतलब फ्रीली वर्क करे। फिर उसके बाद हम